Hey guys, can you see this? My goodness, आप देख सकते हो पूरा धुंध है। देखो, घर भी नहीं देख पाते हम, इतना धुंध। देखो उधर उधर क्या क्या थे। आज हम ब्रेकफास्ट बना रहे हैं साल के एंडिंग का ब्रेकफास्ट 2004 का ब्रेकफास्ट, राइट? हाँ वही 2024 का ब्रेकफास्ट। तो इधर एलिशा बना रही है पोहा, मैं इधर बना रही हूँ पाइन केक। इधर हमारा देसी चाय रेडी है, इसमें सिर्फ दूध डालना है बस। देखो अभी कलर ऐसे ही लग रहा है, जब दूध डालेंगे तो फिर पिंक होगा। तो मेरा देसी चाय रेडी है गाइस। ये देखो कश्मीरी चाय, नहीं हमारे लद्दाखी चाय है, क्योंकि लद्दाख में भी यही पिया जाता है। बना रही हूँ यहाँ पे सूप, ठीक है, ठंड का राजा सूप है। क्या है? ठंड का राजा। ये है सब्जियाँ जो मैं बटर में फ्राई किया। कितने रखे? ओह पानी में रख दे, पानी है उसके अंदर सारा काम है। हाँ चिपका सारा काम, चॉपिंग का। ये है, इसमें पता है मैंने क्या क्या मैजिक किया। ये देखो, इसमें है ड्राई चीज जिसको हम छुरपे बोलता है, छुरपे, और छोटा वाला मटर। ये देख सकते हो आप, एक ही है इस पे। आग जलाने के लिए तैयार कर रहे हैं। गुड रेबिका, गुड। मम्मी ये मत दिखाना। क्यों? अरे मम्मी ये तो जरूर दिखाएंगे। आग जलाने के लिए रात को शाम के न्यू ईयर के लिए रेडी हो रहा है। ये देखो इधर मिट्टी इसलिए बिछाया ताकि ये सीमेंट फटे ना। ये देखो हम न्यू ईयर के लिए रेडी कर रहे हैं। ये देखो ये मेरा घर सजा हुआ है, ये देखो, है ना? ये देखो शुरू। हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। उसका है अलेजा ने स्वर्ग से आग नहीं उतारा। में क्या है? मतलब में पुराना साल खत्म हो गया, नया साल हमारी जलेबियां। नया साल के कोटा है। ये देखो जलेबी। ओह हाँ, ये सब है। जल्दी नो निकल जाएगा। तो नहीं दिया उसने। चलो जी,
बस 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 अरे करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। क्या है? गाइस बहुत मजा आ रहा है सच में। Jesus, you're my everything. New day, new year. Your mercy shines. Your love eternal. सो हम नया साल में एंट्री हो गया है और अभी बाहर हमने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया है और प्रभु का धन्यवाद है कि इस नए साल में प्रभु ने हमें मदद किया ताकि हम इस नए साल में एंट्री हो सके। पिछले साल स्पेशली मेरे लिए उतना खास नहीं था, बट दिस ईयर आई होप एंड प्रे दैट प्रभु बहुत अच्छा साल लाए। और बस बाकी भूल चूक होगा तो माफ़ करना दिल से। आप सब मेरे को माफ़ कर देना अगर यदि मैंने जाने अनजाने में किसी के भी दिल दुखाया हो तो माफ़ करना। और बस बाकी सी यू टुमारो गाइज विद अ न्यू डे, न्यू टाइम, न्यू एवरीथिंग। बाय बाय।